हेलो नमस्कार साथियों, नमस्कार दोस्तों। मैं एसपी सर और आप देख रहे हो बायोलॉजी वाला एसपी सर यूट्यूब चैनल। प्यारे साथियों, जैसे कि एलडीसी एग्जाम रिजल्ट तथा टाइपिंग डेट के बारे में अलग अलग न्यूज़ के आधार पे अलग अलग डेट बताई गई थी और कुछ आलोक राज जी के ट्विटर पर भी लोगों ने काफ़ी सारी न्यूज़ बनाई, जिसमें बताया जा रहा था कि 21 अगस्त को रिजल्ट जारी होने वाला है। लेकिन जस्ट अभी एक आचार संहिता के लगने के बाद आलोक राज जी का एक ट्विटर आया है और वो आपको बताएंगे कि रिजल्ट कब तक जारी होगा और उसके बाद टाइपिंग डेट कब होगी। हम सारी जानकारी आपको रिजल्ट से लेकर के एलडीसी की लास्ट ज्वाइनिंग तक हम एक एक करके इस स्टेप बाय स्टेप को समझेंगे। और आगे बढ़ने से पहले हमारे इस बायोलॉजी वाले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमने अलग अलग समय पर अलग अलग अनुमानित कट ऑफ निकाली थी जो लगभग सटीक और विश्लेषण रही। जैसे आप रीट की देख सकते हो, वनपाल की देख सकते हो और एलडीसी की हमने एक बार रिजल्ट अनुमानित कट ऑफ भी जारी कर चुके हैं। तो आज हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि रिजल्ट कब जारी होगा। जैसे 21 अगस्त को बताया जा रहा था, क्या वो उसको पोस्टपोन कर दिया या आगे आचार संहिता के लगने के बाद ये परिणाम जारी होगा कि नहीं होगा। तो सर ने अभी आलोक राज ने ट्विटर किया है, तो उसके माध्यम से हम आपको इंफॉर्मेशन देने जा रहे हैं। जैसा कि और फिर हम ये भी बताएंगे कि क्या रहने वाली है कट ऑफ और कौन से अभ्यर्थी टाइपिंग के लिए सफल है, ठीक है ना। तो उनके बारे में भी हम आपको बताएंगे। चलिए, जैसा कि सबसे पहले ये कल का है, परसों का, जो आपको ट्विटर पर किसी अभ्यर्थी ने पूछा कि अगर संहिता थोड़ी देर लगी तो एलडीसी रिजल्ट कब तक संभव है। तो आलोक राज जी ने इसकी वापस रिप्लाई करते हुए कि एलडीसी रिजल्ट 21 अगस्त शाम तक तैयार होने का प्रयास है, देखते हैं फाइनली क्या रहता है। तो ये तो एक दो दिन का पहले का ट्विटर है, लेकिन अभी जस्ट आधा घंटा पहले एक किसी रामलाल मीणा ने पूछा है कि अब आचार संहिता लग चुकी है, एलडीसी का रिजल्ट दोगे 21 को या नहीं, आपके उत्तर का इंतजार रहेगा। तो सर ने अभी ट्वीट किया है, केवल एक घंटे पहले ट्वीट किया है और उसमें सर ने लिखा है कि नॉट नाउ पॉसिबल अनलेस वी गेट परमिशन फ्रॉम द कमीशन ऑफ डिक्लेयर। यदि कमीशन चाहेगा, आचार संहिता लग चुकी है, अभी आज 19 अगस्त को 5 बजे आचार संहिता लग चुकी है और उन्होंने बता दिया है कि अब हमारे हाथ में कुछ नहीं है। यदि हमें कमीशन आयोग जी ओके कर देते हैं या फिर हमें यस कर देते हैं, तो हम परमिशन दे देते हैं, तो हम 21 अगस्त को इसका परिणाम जारी कर देंगे। अब ये जो मामला सभी का सभी है वो कमीशन आयोग पर चला गया है। यदि कमीशन आयोग बोलेगा कि बच्चों के रिजल्ट जारी कर दो, तो ये आपके आरएसएसबी यानी राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड के जो कर्मचारी है वो रिजल्ट जारी कर देंगे। अन्यथा जब तक एग्जाम आपके चुनाव नहीं हो जाते, पंचायती चुनाव, तब तक रिजल्ट जारी नहीं होगा। पंचायती चुनाव कंप्लीट होने के बाद ही आपका रिजल्ट सुनाया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि इस रिजल्ट के अंदर हमारे को किस रूप में स्टेप बाय स्टेप इससे गुजरना पड़ेगा। तो मैं आपको एक स्लाइड के माध्यम से बता देता हूं, ठीक है ना, ताकि आपके मन के अंदर जितने भी जो क्वेश्चन है, सबसे पहले यहाँ है कि टाइपिंग टेस्ट दिया हुआ, पहले डेट बताई हुई है। टाइपिंग टेस्ट के लिए लगभग 5 महीने बाद बताया हुआ है, लगभग आपके जनवरी 2027 के अंदर ये डेट आ चुकी है, लगभग संभावना थी, ठीक है ना। और उसके बाद टाइपिंग के बाद लगभग आज से 10 महीने के बाद आपकी ज्वाइनिंग होगी। अब इतनी लेट ज्वाइनिंग क्यों होगी? लगभग मई और जून के अंदर, है ना, मई और जून 2026 के अंदर इसकी एलडीसी की लास्ट ज्वाइनिंग बच्चों की होगी। लेकिन इतनी क्यों देर लग रही है, ठीक है ना। तो पदों के मुकाबले 3 गुने अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट में कितने, जैसे 10,744 पोस्ट है, तो 3 गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, ठीक है ना। 3 गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, लगभग 32 हजार अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, ठीक है ना। 32,000 अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट का आयोजन जनवरी से पहले नहीं होगा, लेकिन
टाइपिंग टेस्ट भी कितने महीनों तक चलेगा, क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी है, लगभग 32,000 स्टूडेंट है। तो 32,000 स्टूडेंट के लिए कंप्यूटर व्यवस्था करना भी बहुत एक चुनौती है। तो उसको देखते हुए लगभग ये जो टाइपिंग टेस्ट का जो शेड्यूल रहेगा, लगभग ये 5 महीने तक पूरी संभावना रहेगी, 5 महीनों के अंदर कंप्लीट होगा, ठीक है ना। 5 महीनों के अंदर ये टाइपिंग टेस्ट अलग अलग समय पर, इसमें अलग अलग अभ्यर्थियों को ऐसे अल्फाबेट के रूप में आपको लगभग बुलाया जाएगा, ठीक है ना, या फिर रोल नंबर के हिसाब से, या जो भी जिस हिसाब से बुलाया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट के अंदर लगभग जनवरी से स्टार्ट होगा, ठीक है ना, लगभग जनवरी से मई तक ये प्रक्रिया चलेगी। और टाइपिंग टेस्ट होने के बाद में आपकी प्रोसेस क्या रहेगी, बाद में टाइपिंग टेस्ट के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिजल्ट जारी होगा, 2 गुना होगा, ठीक है ना। 2 गुना होने के बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो आपके लास्ट 10,644 पोस्ट है, 10,644 पोस्ट है, उस पोस्ट पर आपका फाइनल रिजल्ट जारी होगा। उसके अंदर जो बच्चे शामिल है वो भविष्य के एक एलडीसी है, जो यूं कह सकते हैं कि लोअर डिवीजन क्लर्क, जो अपने 60 साल तक नौकरी करेंगे। लेकिन ये प्रक्रिया कब होने वाली है, तो मैंने आपको डेट वाइज डेट बता दी है, ठीक है ना। लेकिन इस प्रक्रिया में शामिल कौन से होंगे, कट ऑफ के अंदर कौन कौन से अभ्यर्थी इस टाइपिंग के अंदर शामिल होंगे, तो वैसे मैंने आपको एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पर मैंने एलडीसी की एक अनुमानित कट ऑफ जारी कर दी है, और वो लगभग मेरे अनुसार 100% सटीक बैठने वाली है, क्योंकि हमने रीट वनपाल बहुत सारी ऐसी कट ऑफ निकाली थी, तो उसमें लगभग हमारा 99% एक्यूरेस आया था। और इसी में हमें ये संभावना है कि जब तक रिजल्ट आएगा तब तक लगभग यही रहने वाली है। तो एक बार हम ये नज़र डाल देते हैं कि टोटल फॉर्म कितने थे, ठीक है ना। लगभग टोटल फॉर्म की बात करें साथियों, तो लगभग 5,92,820 फॉर्म थे, और एग्जाम में लगभग टोटल जो उपस्थिति थी वो लगभग 4,40,000 और 1,52,820 स्टूडेंट थे, वो अनुपस्थित थे। तो कहने का मतलब है कि थोड़ा सा कंपटीशन कम हो गया। और यदि मान के चले तो एक पोस्ट पर, है ना, एक पोस्ट पर लगभग आपके मान के चलो कि लगभग 400 स्टूडेंट है। कितने 40 से 45 स्टूडेंट है, एक पोस्ट पर 40 से 45 स्टूडेंट है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब है कि लगभग काफी अच्छा कंपटीशन है। अब 40-45 में उसमें कुछ अभ्यर्थी मान के चलो कि आपके 15-20 अभ्यर्थी टाइपिंग टेस्ट में पीछे रह जाएंगे, तो कंपटीशन 2 गुना के अंदर लगभग आपका हो जाएगा, यहाँ पर 25 से 30 तक हो जाएगा, 25 से 30 तक हो जाएगा। तो उस 25 से 30 तक आपको फाइनली रेस में रहना है। उसके बाद हम बात करते हैं कि पेपर पैटर्न आपने देख लिया, बच्चों के इच्छा अनुसार नहीं आया था, पेपर पैटर्न के हिसाब से नहीं आया था, उसमें आपके जीके के पोर्शन ज़्यादा आ गए, मैथ्स और साइंस का पोर्शन कम आ गया, हिंदी इंग्लिश ठीक थी, बराबर थे, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं कि रिटन एग्जाम और टाइपिंग। रिटन एग्जाम की बात करें तो लगभग 200 नंबर का रिटन एग्जाम था, और टाइपिंग भी बच्चों 100 नंबर की है, जिसमें 2 चीज़ें रहने वाली, एक तो आपकी गति और दूसरी दक्षता, ठीक है। गति के भी 50 नंबर है और दक्षता के भी 50 नंबर है, ठीक है ना। और उसके मिनटें मिलेगी, इसमें 20 मिनट मिलेगी और इसमें भी 20 मिनट मिलेगी। तो ये भी आप इस चीज़ को ध्यान में रखना, ठीक है ना। और उसके बाद रिटन एग्जाम 200 का हुआ, उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, टाइपिंग टेस्ट में जाओगे, टाइपिंग टेस्ट के बाद और रिजल्ट आएगा 2 गुना के अंदर, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर फाइनल मेरिट बनेगी, और फाइनल मेरिट के बाद आप ज्वाइनिंग लेटर के द्वारा अलग अलग जगह जहां पर आपको कार्यालय मिले वहां पर आप ज्वाइनिंग कर सकते हो। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो एलडीसी, पिछली जो एलडीसी हुई थी 2024 के अंदर, उस 24 के अंदर क्या 3 गुना के अंदर टाइपिंग के लिए क्या कट ऑफ रही थी, तो आप देख सकते हो। जनरल के अंदर मेल की 142 नंबर और फीमेल की 131, ओबीसी की 138 और फीमेल की 124, ईडब्ल्यूएस के अंदर मेल की 132 और फीमेल की 116, एमबीसी के अंदर 126 एमबीसी की
और 108 फीमेल की, और एससी की मेल की 118 और फीमेल की 106, और एससी की बात एसटी की बात करें तो मेल की 110 और फीमेल की 104। तो अब 2026 के अंदर जो आपका टाइपिंग टेस्ट के लिए क्या कट ऑफ रहने वाली है, अनुमानित क्या है, तो हम आपको बताएंगे मेल और फीमेल की। जो हम कट ऑफ बता रहे हैं वो हमारा विश्लेषण है। जैसे हमने एक पिछली बार एक वीडियो बनाया था और उसके अंदर जो बच्चों के रिस्पांस फीडबैक आए थे, जैसे देखो यहाँ पर बच्चों के आप देख सकते हो कि टीएसपी जनरल 120 नंबर, सर 141 मार्क्स जनरल मेल में है, ठीक है ना। फिर टीएसपी एसटी में फीमेल 100 नंबर, फिर 128 ओबीसी फीमेल, सर एससी फीमेल लास्ट ईयर 106। अब की बार तो कंपटीशन ज्यादा है तो क्या रहेगा, टीएसपी एसटी 16 नंबर। तो ये बच्चों के नंबर है ना। इसके आधार पर हमने कट ऑफ निकाली। सर टीएसपी जनरल 117, 150 नंबर ओबीसी। ये मुझे 1000 कमेंट में से ऐसे 4-5 बच्चे ऐसे मिले जो 150 नंबर से ऊपर थे। पीछे लगभग 100, जैसे ये एक बच्ची बता रही है कि 137 जनरल फीमेल, फिर ये ओबीसी 145 नंबर बता रहे हैं, ठीक है ना। और उसके बाद एक युवराज सिंह था, इसने सबसे हाईएस्ट नंबर मुझे बताए थे, सर 162 नंबर है ओबीसी मेल में, तो इसका तो सोर्स सिलेक्टेड है, ठीक है ना। और ये कविता यादव है, इसने बताया कि सर 150 नंबर है ओबीसी फीमेल, क्या फाइनल हो जाएगा, 153 नंबर। तो कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी है कि ज्यादा नंबर आने के बावजूद भी ये बता रहे हैं कि क्या सर हमारा फाइनली होगा या नहीं होगा। तो उनके लिए मैं आपको एक फाइनली कट ऑफ बता देता हूं, और इस कट ऑफ के अंदर आप यदि शामिल हो तो आप बिंदास होकर के टाइपिंग शुरू कर दीजिए, बिना देरी किए, बिना ज्यादा पूछताछ किए, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो नॉन टीएसपी है उस नॉन टीएसपी की कट ऑफ क्या रहने वाली है। अब ये जो रही थी ना 2024 के अंदर, इसके अंदर पोस्ट कम थी, 4100 पोस्ट थी, ठीक है ना। लेकिन अब की बार 2.5 गुना पोस्ट ज्यादा है, तो 2.5 गुना पोस्ट के हिसाब से कट ऑफ क्या रहने वाली है। चलिए हम कट ऑफ की बात करते हैं। जैसे कि सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये नॉन टीएसपी है ना। नॉन टीएसपी के अंदर ये 26 जो टाइपिंग के लिए है ना, टाइपिंग के लिए कट ऑफ रहने वाली है। यदि हम सबसे पहले बात करते हैं मेल की जनरल की, तो जिस मेल के अंदर 140 से लेकर के 145 तक जिसके नंबर आ रहे हैं उसका इस टाइपिंग के अंदर सिलेक्शन श्योर है। महिलाओं की यदि बात करें तो 130 से लेकर के 134 तक। उसके बाद यदि ओबीसी की बात करें तो लगभग आपके 137 से लेकर के 141 तक जिसके नंबर आ रहे हैं तो उसका फाइनली टाइपिंग के अंदर हो जाएगा। महिलाओं की यदि बात करें तो 122 से लेकर के 126 तक जिस महिलाओं के ओबीसी के अंदर टाइपिंग में नंबर आ रहे हैं तो उसका भी टाइपिंग के अंदर अभी से शुरू हो जाओ। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यदि यहाँ पर हम बात करते हैं कि 131 से लेकर के 134 तक है ना, और फीमेल की बात करें तो लगभग 115 से लेकर के 118 तक जिसके भी नंबर ईडब्ल्यूएस महिलाओं के अंदर है तो वो टाइपिंग के लिए देर ना करें। उसके बाद एमबीसी की बात करें तो लगभग 125 से लेकर के 128 के बीच में, और फीमेल की यदि बात करें तो लगभग 106 से लेकर के 109 के बीच में। बिना देरी किए आप टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है ना। बहुत सारे आपको यूट्यूब पर ऐसे अलग अलग तरीके के कट ऑफ मिलेगी, क्योंकि आप हमारे इसको यदि सत्यापन करना है तो आप हमारे रीड की कट ऑफ जा करके देख सकते हो। जो हमने कट ऑफ बताई थी वही एक्यूरेट कट ऑफ जारी हुई थी, ठीक है ना। और अभी एलडीसी के अंदर जो बताने जा रहे हैं वो भी श्योर है, क्योंकि हमने अलग अलग बच्चों के फीडबैक लेकर के उसके आधार पर ये कट ऑफ जारी की है। एससी की बात करें तो लगभग आपके 115 से लेकर के 118 के बीच में फीमेल मेल कैटेगरी के जितने भी स्टूडेंट हैं वो टाइपिंग में शामिल है। उसके बाद यदि हम बात करते हैं फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल में लगभग आपके 104 से लेकर के 107 नंबर के बीच, और एसटी की बात करें तो लगभग 108 से लेकर के 111 के बीच में जिसके नंबर आ रहे हैं एसटी के अंदर, मेल के अंदर, तो वो टाइपिंग के लिए श्योर है। और महिलाओं की यदि बात करें तो लगभग 102 से लेकर के 105 तक। तो ये तो आपके कैटेगरी वाइज मेल और फीमेल हो गया।
अब कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी बता रहे कि सर विडो और डिवीजन की बात करें तो क्या होगा, तो मैं आपको बता देता हूं। विडो और डिवीजन की बात करें तो इसमें आप क्या करो, हर कैटेगरी के अंदर, जैसे विडो है तो लगभग हर कैटेगरी के अंदर 35 से 40 नंबर कम कर दो, है ना। और डिवोर्स के अंदर आप 25 से क्या करो, 28 नंबर क्या कर दो, कम कर दो, ठीक है। जैसे यहां पर मैं कह रहा हूं कि मेल की बात, जैसे फीमेल की बात करी, जैसे 130 नंबर है तो आप इसमें है ना 100 नंबर 95 नंबर के शामिल, जैसे जनरल के 95 नंबर जिस विडो के नंबर आ रहे हैं वो फाइनली सेलेक्टेड है। और डिवोर्स की बात करें तो लगभग इसमें आपके 105 नंबर जिसके आ रहे हैं ना, तो वो सॉरी 105 नहीं, यूं कह सकते हैं कि हम 115 नंबर, 115 नंबर, इसमें आपके 105 नंबर, है ना। इसमें 105 और इसमें 115 जिसके भी आ रहे हैं उनका सिलेक्शन श्योर है। और हर कैटेगरी में 35 से 40 विडो में और 25 से 28 नंबर डिवोर्स के अंदर आप माइनस कर दो तो आपकी कट ऑफ। जैसे मैं एमबीसी की बात करूं तो एमबीसी के अंदर मान के चलो कि जिस अभ्यर्थी के 90 नंबर आ रहे हैं एमबीसी के अंदर, ठीक है ना, तो उसका विडो के अंदर हो जाएगा। और यदि जिस अभ्यर्थी के 100 नंबर आ रहे हैं, है ना, 100 नंबर आ रहे हैं, उसका डिवोर्स में भी हो जाएगा, ठीक है ना। और उसके बाद हम बात करते हैं, जैसे जनरल की बात, इसमें टीएसपी एरिया की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, टीएसपी एरिया की बात करते हैं, ठीक है ना। तो टीएसपी एरिया की बात करते हैं तो लगभग मेल की बात करते हैं जनरल की, तो लगभग 116 से लेकर के 118 के बीच में। फीमेल की बात करें तो लगभग आपके 95 से लेकर के 98 नंबर के बीच में। और उसके बाद एससी की बात करें, है ना, एससी की बात करें तो यहां पर 102 नंबर से लेकर के 104 या 5 नंबर तक। और फीमेल की बात करें तो लगभग इसमें 5-6 नंबर कम कर दो। एसटी की बात करें तो लगभग आपके 82 से लेकर के 84, और इसमें भी 5-6 नंबर कम कर दो। तो लगभग आपके टीएसपी एरिया के अंदर भी ये कट ऑफ रहने वाली है। तो इस हिसाब से जिस भी अभ्यर्थी के नंबर आ रहे हैं वो अपना टाइपिंग को अभी तक नहीं शुरू किए तो अभी टाइम बहुत सारा है, लगभग 5-6 महीने बाकी है। क्योंकि जिस हिसाब से अभी डेट आ रही है, जिस हिसाब से पोस्टें हो रही है, उस हिसाब से साथियों पंचायती राज चुनाव से निकाय से पहले, पूर्ण होने से पहले कोई भी काम नहीं होने वाला है। तो लगभग इस भर्ती को पूरा होने में लगभग 10 से 12 महीना लगेगा, 10 से 12 महीना लगेगा। तो उसमें जो अभ्यर्थी टाइपिंग अभी भी पीछे रह चुके हैं तो वो टाइपिंग अच्छी तरीके से कर लेना, ठीक है ना। और जिससे आपका उसमें गति भी होनी चाहिए, एक्यूरेट भी होनी चाहिए, दक्षता भी होनी चाहिए, ताकि आपको 100 में से ज़्यादा नंबर प्राप्त करने। जितने ज़्यादा नंबर प्राप्त करोगे अच्छे नंबरों से आपका सिलेक्शन होगा और मन पसंद आपको जो भी है बोर्ड मिलेगा, उस हिसाब से आप बेहतर तरीके से तैयारी करो, ठीक है ना। तो अभी कुछ ज़्यादा होने वाला नहीं है, देखते हैं रिजल्ट 21 को आ रहा है या फिर सर ने तो बता दिया कि कमीशन के द्वारा ही परमिशन मिलने के बाद हम डिक्लेयर कर सकते हैं। और वैसे मैं आपको एक लास्ट बात बता देता हूं कि ये रिजल्ट 2026 के अंदर नहीं आने वाला है, 2027 के अंदर ही आएगा। क्योंकि 2026 के अंदर चुनाव होंगे, चुनाव के अंदर सारी चीजें व्यवस्थित होगी, तो कोई ऐसा हटके काम नहीं करेंगे, ठीक है ना। बस यही था कि इनको करना था चुनाव से पहले ताकि वोट राजनीतिक बढ़े, लेकिन वो मामला हुआ नहीं, इससे अब कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है ना। तो इसी हिसाब से आप अपनी टाइपिंग पे ध्यान दो, फोकस दो। और सभी अभ्यर्थियों को मेरी ओर से शुभकामना, आपके अच्छे नंबर आए, आप टाइपिंग अच्छी बढ़ो और लास्ट तक आपकी ज्वाइनिंग हो जाए। इसी के साथ सभी साथियों का पुनः तहे दिल से अभिनंदन और स्वागतम। और हमारे इस बायोलॉजी वाले एसपी सर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और समय समय पर अपडेट पाने के लिए आप नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। इसी के साथ सभी साथियों का पुनः आभार। जय हिंद, जय भारत।